हरी वादियाँ, कल-कल बहते झरने और चारों ओर गगन चूमने वाले ऊँचे-ऊँचे पहाड़ों के बीच अगर आप आना चाहते हो, तो आप देहरादून के माल देवता आ सकते हो। ये देहरादून शहर से करीब 18 किलोमीटर की दूरी पर रायपुर क्षेत्र में है। इस जगह आप पर्सनल व्हीकल के अलावा बस और ऑटो से भी आ सकते हो। बर्ड विंचिंग का शौक रखने वाले लोगों के लिए भी ये बेहतरीन लोकेशन है। इसके अलावा यहाँ पर एडवेंचर गेम्स, पैराग्लाइडिंग, ट्रैकिंग और कैंपिंग भी कराई जाती है। तो अगर आपका प्लान उत्तराखंड जाने का तो एक बार यहाँ पर ज़रूर विजिट करना। वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नहीं तो बाद में वीडियो को ढूंढते रह जाओगे।